अगर खांसी खुदा न खास्ता नॉन स्टॉप आ रही हो और सांस भी जब लें तो फ़ौरन खांसी आना शुरू हो जाए, तो आपने सेब को अच्छी तरह धो के उसके छिलके उतार लेने। आपने वो छिलके लेके 2 सेबों के छिलके लें और 2 कप पानी में उसको डाल के खूब अच्छी तरह पकाएं। जब 1 कप पानी रह जाए तो उसको चाय की तरह नीम गर्म थोड़ा थोड़ा सा पी लें। इंशाअल्लाह ताला आपकी खांसी फ़ौरन रुक जाएगी।